हर हर महादेव मेरे भक्तों, प्यारे भक्तों, कैसे हैं आप लोग? सभी लोग अच्छे होंगे। और मेरे देख सकते हैं कितने बढ़िया हरियाली है। इस हरियाली को देखते हुए मुझे बहुत खुशी और आनंद प्रदान हो रहा है कि भगवान की अहीम कृपा है कि हमारे राज्य, हमारे भारत देश में इतनी हरियाली सुंदर देश है कि सभी लोगों को अच्छी स्वस्थ हवा और खाने को मिलता है। भगवान से यही प्रार्थना करें कि हमारे देश में इसी तरह चलते रहे। ठीक है। हर हर महादेव, हर हर शंभो भक्तों मेरे। जय हिंद, जय भारत।